ठीक है। जो कोविड-19 जो है उसके तहत में जो ये लॉकडाउन और जो चल रहा है पूरे हिंदुस्तान में, उसके तहत जो अजमेर में जो ज़ायरीन या जो करीब जो मज़दूर वर्ग था रुका हुआ, तो आज उनके लिए स्पेशली 2 ट्रेन जा रही है। अभी एक 12 बजे का है, एक शाम को 4 बजे का है। तो 12 बजे जो बिहार के लिए ट्रेन जा रही है उसके लिए अभी करीब 150 आदमी जिन्होंने ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कराया था, उनका यहाँ लिस्ट हमारे पास आई थी और लिस्ट के अनुसार हमने सभी का जो स्क्रीनिंग करा करके, मेडिकल टेस्ट करा करके और हमारे जो निगम की बसें हैं उनके द्वारा उनको रेलवे स्टेशन भेजा गया है।